हे फूडीज़, कैसे हो आप लोग। तो होली आ रही है और होली पार्टी में सर्व करने के लिए कुछ कलरफुल स्नैक्स भी होने चाहिए ना। तो चलो शुरू करते हैं। आज मैं लेकर आई एक बहुत ही कलरफुल स्नैक की रेसिपी। तो सबसे पहले मैंने ना पालक ले ली थी और उसमें मिर्च डाल के उसको पीस लिया था और उसमें सूजी, मैदा और नमक मिर्च डाल के ना आटा गूँथ लिया था और साथ में ऑयल। फिर उसके बाद मैंने फिर से सूजी और मैदा लिया, नमक मिर्च डाला और काफ़ी सारी हल्दी और ऑयल डाल के एक और आटा गूँथ लिया। नेक्स्ट मैंने फिर से सूजी और मैदा लिया और उसमें नमक मिर्च डाला, ऑयल डाला और साथ में मैंने डाल दिया बीट रूट का पेस्ट या फिर प्यूरी। तो उससे मैंने रेड कलर का आटा गूँथ दिया एंड अब मेरे पास 3 कलर के आटे हो गए हैं। एंड इसके बाद मैं इसको बेलूँगी और इसके ना हम छोटे छोटे सर्कल्स कट कर लेंगे। एंड ताकि इसमें ऑयल ना भरे इसके लिए हमें इसे प्रिक कर लेना है फोक से। नेक्स्ट हमें इसे डीप फ्राई करना है एंड इसके आगे की रेसिपीज़ को हमें सर्व कैसे करना है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी। तो उसे देखने के लिए ना फटाफट से जो नीचे रेड बटन है ना उसे क्लिक कर दो।